घर के नल में गंदा पानी आ रहा है या उसका टेस्ट एकदम खराब हो गया है। अक्सर पानी में जंक, मिट्टी, हेवी मेटल्स होने की वजह से आपकी हेल्थ खराब हो सकती है। तो अपने परिवार को स्वस्थ रखिए इस फॉसेट वाटर फिल्टर टैप प्यूरिफायर के साथ, जो आपको होलसेल रेट में मिलेगा। इसमें आपको लेयर बाय लेयर प्यूरिफिकेशन सिस्टम मिलेगा, जो पानी से ना हर चीज हटाता है और पानी को एकदम पीने लायक बनाता है, जिससे आपका परिवार हमेशा सुरक्षित रहेगा। आप इसे जितना ज्यादा बल्क क्वांटिटी में परचेस करोगे ना, उतना ही ज्यादा रीजनेबल रेट मिलेगा। अदर ऑनलाइन मार्केट प्लेस के कंपैरिजन में ये हार्ड वाटर, वेल वाटर को एकदम नॉर्मल वाटर में कन्वर्ट कर देता है। तो इसे होलसेल रेट पे परचेस करने के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे जल्द से जाके कांटेक्ट कीजिए।